तो हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है पोको का न्यू लॉन्च स्मार्टफोन पोको M6 Pro 5G। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसकी डिस्प्ले क्वालिटी और दोस्तों साउंड क्वालिटी के बारे में बात। और दोस्तों आपको बताने वाले हैं कि इस स्मार्टफोन में आपको जो है साउंड क्वालिटी कैसी देखने को मिलती है और डिस्प्ले क्वालिटी मतलब वीडियो क्वालिटी आपको कैसी क्या देखने को मिलती है। सारी चीज़ों के बारे में आपको रिव्यू देने वाले हैं। लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। दोस्तों सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस स्मार्टफोन के अंदर हमारा जो यूट्यूब है, यूट्यूब को ओपन करते हैं और दोस्तों यहाँ पर हमारा एक चैनल है BK2TV, उसे हम ओपन कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर देखिए इसे ओपन कर लेता हूँ BK2TV चैनल को। यहाँ पर जो है फ्री कॉपीराइट जो है सॉन्ग्स अपलोड करते हैं हम लोग, जिन्हें आप भी यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आते हैं, यहाँ आने के बाद दोस्तों आप क्या करते हैं, इसमें जो एक सॉन्ग है वो मैं प्ले कर देता हूँ और दोस्तों आपको बताता हूँ। दोस्तों इसके बाद जो हम एक वीडियो प्ले करेंगे जिसमें हम कलर्स देखेंगे, स्क्रीन कलर्स देखेंगे कि स्क्रीन कलर्स भी आपको कैसे क्या देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं यहाँ पर जो सॉन्ग्स प्ले करता हूँ और आपको सुनाता हूँ, और आपका भी जो है रिव्यू कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें कि आपको इस स्मार्टफोन की जो क्वालिटी है, साउंड क्वालिटी और डिस्प्ले क्वालिटी है, वो कैसी लगने वाली है। तो यहाँ पर देखिए अब मैं क्या करता हूँ, सॉन्ग्स प्ले कर देता हूँ और आपको बताता हूँ। मैं यहाँ पर जो है एक दो सॉन्ग प्ले करके देखूंगा और दोस्तों ध्यान से इसकी क्वालिटी सुनेंगे और आपको बताएंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पर जो एक सॉन्ग है इसे प्ले कर देता हूँ और आपको बताता हूँ। तो दोस्तों इसकी जो साउंड क्वालिटी है अंडर 10,000 प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाती है। अब दोस्तों हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर जो है हम इसकी जो है वीडियो क्वालिटी देखेंगे कि इस स्मार्टफोन में आपको वीडियो क्वालिटी जो है यहाँ पर कैसी देखने को मिलती है। तो मैं यहाँ पर डालता हूँ डिस्प्ले टेस्ट और दोस्तों यहाँ पर जो देखते हैं कुछ अच्छी सी वीडियो यहाँ पर देख लेते हैं। मैं कुछ यहाँ पर सर्च करता हूँ और दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कुछ वीडियो और आपको यहाँ पर बताते। तो यहाँ पर देखिए एक वीडियो है, मैं इसे जो है प्ले कर देता हूँ और आपको यहाँ पर बताता हूँ इस वीडियो के बारे में। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर करते हैं फुल स्क्रीन पर करते हैं, जूम करते हैं, यहाँ पर जो है फुल HD यहाँ पर जो है फुल क्वालिटी में कर देते हैं। फुल क्वालिटी में करने के बाद दोस्तों अब आप इसके कलर्स देख सकते हैं, कलर्स कैसे क्या आपको देखने को मिल रहे हैं सब यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके बारे में बात करेंगे कि इसमें आपको जो है कैसी क्या रिव्यू देंगे आपको लास्ट में, कि इसमें जो है साउंड क्वालिटी तो हमने बताई दी, आपको क्वालिटी कैसी देखने को मिलती है।
तो दोस्तों अब बात करें इसकी डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में, वीडियो क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ठीक ठाक इसकी क्वालिटी है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इसमें जो है आपकी जो कलर्स इसमें दिख रहे हैं थोड़े डल टाइप के दिख रहे हैं। बाकी यहाँ पर जो है मैंने पिछली वीडियो में एक इन्फिनिक्स नोट 35G की यहाँ पर जो है अनबॉक्सिंग की थी, उसमें मैंने आपको डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में बताया था। उसमें जो कलर्स हैं काफ़ी अच्छे कलर्स यहाँ पर आ रहे थे और दोस्तों उसके हिसाब से जो है इस स्मार्टफोन में काफ़ी मतलब थोड़ा डल टाइप के कलर दिख रहे हैं। बाकी जो है अंडर 10,000 प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी है और दोस्तों काफ़ी अच्छी इसमें डिस्प्ले क्वालिटी है। तो दोस्तों आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको जो है इसकी साउंड क्वालिटी और डिस्प्ले क्वालिटी कैसी लगी अंडर 10,000 स्मार्टफोन में। और दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। दोस्तों मिलते हैं इसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।